चलो भाई अब ये दोनों को होगा। ये फिर से शुरू करते हैं अब। अब ये फिर से मंजीत अपनी बाइक पे आते हुए और इस पर आएंगे साहिल। अब देखते हैं इनका। ये क्या करेंगे, इन पे बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है, ये कैसे खींचेंगे अब। रेडी सेट एंड चला भाई शुरू थे। भाई साहिल तक ही चलाता है। ये बात 1 2 3 और रोक मंजीत है। 1 2 3 बंद होगी भाई।